बच्चों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। दिस इज आवर सेकंड लास्ट लेक्चर ऑफ स्पोर्ट्स फिजिकल थेरेपी। लास्ट टाइम हम लोगों ने बात की थी अबाउट द लेक्चर नंबर 18, जिसमें हम लोगों ने बात की थी अबाउट द ग्लिनो ह्यूमरल जॉइंट और अबाउट द शोल्डर जॉइंट पैथोलॉजीज। ठीक है, शोल्डर जॉइंट पैथोलॉजीज को हम लोगों ने कैटेगराइज किया था इनटू 5 डिफरेंट सब कैटेगरीज, जिसमें हम लोगों ने बात की थी अबाउट द एक्रोमियोक्लेविकुलर जॉइंट, अबाउट द ग्लिनो ह्यूमरल जॉइंट स्टिफनेस, अबाउट द रोटेटर कफ मसल्स एंड देयर टेंडन इंजरीज। ठीक है, इसके अलावा हम लोगों ने बात की थी ग्लिनो ह्यूमरल जॉइंट के स्कैपुला की। ठीक है, स्कैपुला किस तरीके से ग्लिनो ह्यूमरल जॉइंट को इफेक्ट कर रही है। So this is the second last lecture of sports physical therapy and the continuation of the last lecture. So we are going to start with this. Okay, I am going to share the screen with you people of lecture number 19. सर आपकी आवाज का तो पता नहीं, पूछो मैडम की आवाज बड़ी अच्छी है। मेरी आवाज नहीं आ रही सर? आ रही है, लेकिन उनकी बड़ी आ रही है। तो वो अब जाहिर सी बात है, वो 7 लेक्चर ले रही है इस वजह से। अच्छा, मैंने कहा सर एक ही क्लास नहीं। सो लेट्स स्टार्ट विद दिस विद द 19th लेक्चर। ठीक है, स्पोर्ट्स फिजिकल थेरेपी। First of all, I would like to recall the last lecture, जिसमें हम लोगों ने बात की थी about the slap lesion। याद है सबको slap lesion की? slap lesion की हम लोगों ने types की बात की थी। The first type is जिसमें there is just a degeneration that is going to start, ठीक है? और we can say that there is strain of glenoid labrum or the biceps tendon. And the second type, there is bicep tendon remains attached to its rim, the glenoid rim. However, the glenoid labrum shows a detachment. ठीक है. And the third, it remains the bicep tendon becomes detached from the glenoid rim but remains attached to the labrum.
and the labrum itself becomes further de-attached and moves into the joint cavity. And in the fourth type, the both of these tissues, the biceps tendon as well as the glenoid labrum, they are detached from each other. They have been detached from the glenoid rim, and they both move into the joint cavity. So what will be the mechanisms of the slap lesion? How the slap lesion can occur? ठीक है बेटा, sports physical sports individuals में अगर आप बात करो, ऐसे जितने भी individuals हैं जो कि अपने shoulder joint को excessively use कर रहे हैं, ठीक है, मतलब ऐसे जितनी भी sports हैं जिसमें shoulder joint या upper extremity सबसे ज़्यादा use हो रही है, ठीक है, जिनमें throwing activities बहुत common है, ठीक है, उनमें glenohumeral joint को ये बहुत common condition है on sports individuals में. That is slap lesion, ठीक है, the superior labrum in anteroposterior direction, ठीक है. So how the slap lesion is going to occur, ठीक है, the mechanisms, there are two mechanisms, ठीक है, the first one is, the most common mechanism is when there is repetitive activities that are going to occur above the shoulder level or above the head, ठीक है. Then there are chances that the slap lesion can occur. ठीक है. Now what is actually the mechanism? The superior labrum in anteroposterior direction. आप सबको पता है superior labrum. ठीक है. Labrum का superior portion, not the anterior one, not the posterior one. The superior portion is going to be damaged. ठीक है. There is a tear. ठीक है. There is a detachment from the rim as well. So what happens actually when there is repetitive above the shoulder activities, ठीक है, it can result in tearing of the slap, it can result in tearing of the superior labrum, ठीक है. एक तो mechanism ये है, और इसके साथ जो second है, that is के when there are inferior traction forces, ठीक है, when there is inferior translation of the humeral head, that also poses a stretch to the superior labrum, ठीक है, ऐसे ही है ना. अगर आप सब लोगों को नेट में याद हो तो हमारा जो inferior portion होता है ना capsule का या labrum का, वो काफी deficit होता है, ठीक है. So actually जो inferior traction, जब भी हम कोई वेट उठा रहे होते हैं तो हमारा जो हेड होता है वो ट्रांसलेट करता है इंफीरियर डायरेक्शन में, ठीक है, और जितनी भी सपोर्ट आ रही होती है या तो वो रोटेटर कफ मसल से आ रही होती है या फिर लेब्रम दे रहा होता है, द सुपीरियर लेब्रम, ठीक है, दैट पोर्शन एंड दैट रोटेटर कफ मसल दे आर एक्चुअली स्टेबलाइजिंग द ग्लेनोह्यूमरल ज्वाइंट, ठीक है, maintaining maximum stability while you are carrying a heavy weight in your hand or a luggage in your hand, ठीक है, समझ आ रही है बच्चों, ठीक है, कि किस तरीके से inferior traction forces apply होती हैं आपके glenohumeral joint के ऊपर. जी हाँ जी बच्चों, बात की समझ आई है? आ गई है समझ सर. नहीं सर, नहीं जाग रहे हैं सर, जाग रहे हैं. बोलते क्यों नहीं है जल्दी सर? समझ आ गई है. अच्छा, so that superior portion is going to maintain the stability of the glenohumeral joint while you are carrying a heavy weight or while there is inferior, there are traction forces, there is translation of the humeral head in the downward direction or in the inferior on the inferior side, ठीक है, so that's why there is a greater stretch to the superior labrum, ठीक है, and it results in a tear, ठीक है. एक तो ये mechanism है, एक पहला जो mechanism मैंने बताया था repetitive over the shoulder overhead activities जो perform कर रहे हैं, ठीक है. ऑब्वियसली जब लेब्रम जो है, ठीक है, इट इज अ वाइट टिश्यू, ठीक है, उसकी कहीं पर भी इंपिंचमेंट स्टार्ट हो जाए उस लेब्रम की ड्यू टू ओवरहेड एक्टिविटीज, ठीक है, या ड्यू टू फटीग, ठीक है, तो उसकी भी डीअटैचमेंट हो सकती है, वो भी स्लैप लीजन कॉज कर सकती है, वो मूवमेंट भी. नाउ
what is the actual the movement restriction. Movement actually कौन से restrict हो रही है, that is actually posing a stretch on the superior labrum. वो movement कौन सी है? So there are actually two movements. The one is if the internal rotation is limited. ठीक है, मैं अपना experience बताने लगा हूँ. जब मैं National Cricket Academy में ये camp, इनका समर कैंप लगता है, ठीक है, उसमें मैं गया तो ट्रेनिंग कैंप होता है एक्चुअली, ठीक है, अंडर 19 का. तो जब मैं उसमें गया था तो उसमें वो ज्यादातर जो उनका फोकस होता है दैट इज ऑन द एक्सटर्नल रोटेशन, ठीक है. मतलब उनको सिर्फ ये सिखाया जाता है कि जी आपने थेराबैंड लेके एक्सटर्नल रोटेशन कर दी है, इसके ऊपर फोकस करना है, ठीक है, और इसको स्ट्रेंथन करना है. इंटरनल रोटेशन को इतना ज्यादा वो उसके ऊपर उनका फोकस नहीं होता, ठीक है. और उसके पीछे एक वजह ये भी थी कि जितने भी ट्रेनर्स होते हैं उन सबका ये होता है कि जी किसी तरीके से अगर हमारी जो एक्सटर्नल रोटेशन है अगर ये स्ट्रेंथन हो जाए तो हमारे जो शोल्डर ज्वाइंट है वो सबसे ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, ठीक है, और उसको कोई इंजरी नहीं होगी, कोई डिसलोकेशन के चांसेस नहीं होंगे. लेकिन एक्चुअली आप सबको पता है कि व्हाट विल हैपन, ठीक है, इफ देयर इज एन इंबैलेंस बिटवीन द टू मसल्स, ठीक है, वेदर देयर आर देयर इज मोर ऑफ द इंटरनल रोटेटर्स दैट आर स्ट्रेंथन्ड एज कंपेयर टू एक्सटर्नल रोटेटर्स एंड व्हेन देयर आर मोर ऑफ द एक्सटर्नल रोटेटर्स दैट आर स्ट्रेंथन्ड एज कंपेयर टू इंटरनल रोटेटर्स देन देयर इज अ मस्कुलर इंबैलेंस, ठीक है, दैट विल एक्चुअली कॉज एन इंजरी टू द ग्लेनोहेमोरल जॉइंट. Now when the internal rotators, ठीक है, actually internal rotators weak नहीं होते. हम normal individuals में internal rotator weak नहीं होते, हमारे में external rotator weak होते हैं, ठीक है. Internal rotator weak क्यों नहीं होता? क्योंकि आपके पास internal rotators as compared to external rotators they are more in number and the second one is के internal rotators का जो mass है, ठीक है, जो साइज है वो एक्सटर्नल रोटेटर के मैस से मसल साइज से ज्यादा बड़ा है, ठीक है. सो हम नॉर्मल इंडिविजुअल्स में इंटरनल रोटेटर्स दे आर पावरफुल बट एक्सटर्नल रोटेटर्स आर वीक. लेकिन जब हम बात करते हैं स्पोर्ट्स इंडिविजुअल्स की या एथलीट्स की तो एंड इफ दे आर फोकसिंग मोस्ट ऑन द एक्सटर्नल रोटेशन एंड नॉट ऑन द इंटरनल रोटेशन तो ऑब्वियसली एक्सटर्नल रोटेटर्स दे विल बिकम much greater in strength as compared to internal rotators, ठीक है, जिसकी वजह से एक muscular imbalance develop होता है. और secondly, if there is a limited movement, if there is an hypermobility during internal rotation, it can also pose a stress on the superior labrum, ठीक है, सही है. जब भी अगर आप सब लोगों को पता हो कि जब भी हम लोग थ्रोइंग एक्टिविटी परफॉर्म करने लगते हैं, ठीक है, या बॉलिंग करवाने लगते हैं या थ्रो करने लगते हैं किसी भी चीज को तो एक्चुअली वैसे तो हमें एक्सटर्नल रोटेशन भी जरूरी होती है लेकिन वो जो फोर्स हम लोगों ने अचीव कर दी है दैट इज एक्चुअली द वर्क ऑफ एडक्शन एंड इंटरनल रोटेशन, ठीक है. इस इंटरनल रोटेशन में और एडक्शन में एक्चुअली हमारी फोर्स जनरेट होनी है तो वो जितने भी फास्ट बॉलर्स होते हैं ओवरहेड एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं ना ओवर द हेड और ओवर द शोल्डर दे आर गोइंग टू बॉल, ठीक है. सो जब भी वो ज्यादा कोशिश करते हैं ज्यादा पुश करते हैं बॉल को स्पीड बॉल में स्पीड लाने की, ठीक है, या स्पीडिली बॉल करवाने की तो तब तब उनका स्पीरियल लेब्रम जो है उसके ऊपर स्ट्रेच बढ़ता है और स्पीरियल लेब्रम में इंजरी के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं, ठीक है. So, so these are the two most common mechanisms, ठीक है. The next one, the movement is the excessive scapular protraction, ठीक है. Our second क्या movement का है, that is not a deficit but an excessive scapular protraction. If there is a maximum protraction, ठीक है, of the scapula, or you can say that abduction of the scapula during humeral movement or during the glenohumeral joint movement, it actually compresses the subacromial space, ठीक है, और the suprahumeral space, दोनों एक ही चीजें हैं. Acromion के नीचे तो that is why it is called subacromial, और अगर humeral head के ऊपर है तो that is suprahumeral. So whenever this space is going to decreased or going to narrowed, ठीक है, it also poses a stress on the superior labrum, impingement के chances बढ़ जाएंगे, ठीक है, जिसकी वजह से slap lesion हो सकता है, ठीक है.
तो यहां तक बात की समझ आ गई कि व्हाट आर द मैकेनिज्म्स इन कॉजिंग अ स्लैप लीजन, ठीक है। नाउ इफ वी टॉक अबाउट फिजिकल एग्जामिनेशन, ठीक है, व्हेनेवर द पेशेंट इज गोइंग टू कम टू यू, ही और शी कंप्लेंट ऑफ एन एंटीरियर शोल्डर पेन दैट इज नॉट यूजुअली लोकलाइज्ड बट इट इज स्प्रेड ऑल अलोंग द ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट, ठीक है, मोस्टली ऑन द सुपीरियर एंटीरियर पोर्शन, ठीक है, प्योरली लोकलाइज्ड पेन नहीं होती बल्कि डिफ्यूज किस्म की पेन होती है, स्प्रेड करती है अलोंग द ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट, ठीक है। सेकेंडली जब भी आप उसको ओवर एक्टिविटी परफॉर्म करने की कोशिश करोगे बिलो द शोल्डर लेवल, ठीक है, उसकी स्ट्रेंथ भी बेहतर होगी, ठीक है, बट अबव द शोल्डर लेवल, अगर स्ट्रेंथ ठीक है अबव द शोल्डर लेवल ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट की के अराउंड जितने भी मसल्स हैं, अगर उनकी स्ट्रेंथ बेहतर है अबव द शोल्डर लेवल, तो उसमें सबसे ज्यादा जो कॉमन इश्यू होता है वो आता है पेन का। जब भी आप रेजिस्टेड मूवमेंट करवाओगे पेशेंट होल्ड उसको कर लेगा अबव द शोल्डर लेवल, बट देयर विल बी अ पेन, अ डिफ्यूज पेन कैन अकर इन द ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट, ठीक है। नाउ पॉपिंग साउंड्स भी आ सकती हैं, क्रैकिंग साउंड्स भी आ सकती हैं, ठीक है, ड्यूरिंग दिस पर्टिकुलर मूवमेंट, ठीक है। और अगर हम इन्वेस्टिगेशंस की बात करें तो इन्वेस्टिगेशंस में हमारे पास जो एक्सरेज होते हैं, ठीक है, एक्सरेज में ऑब्वियसली इट इज अ सॉफ्ट टिश्यू लीजन, तो हमें इसमें नहीं पता चलता एक्सरेज में, एंड एमआरआई इट इज सिग्निफिकेंटली इंपॉर्टेंट, ठीक है, बट वो कहते हैं एमआरआई भी जो है वो हमारे पास कोई किसी किस्म का कॉन्ट्रास्ट नहीं लेकर आती जिससे हमें पता चले कि जी इसमें एक्चुअली कौन सा टिश्यू इन्वॉल्व है। तो एक्चुअली हम करते क्या है, हम एक इंजेक्शन पुट करते हैं, ठीक है, इनटू द ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट स्पेस, ठीक है, और एमआर आर्थ्रोग्राफी करवाते हैं, ठीक है, इट इज एक्चुअली द कन्फाइनमेंट, ठीक है, अ मोर स्पेसिफिक प्रोसीजर ऑफ एमआरआई, ठीक है, टू परफॉर्म एमआर आर्थ्रोग्राफी, ठीक है, जिसमें एक कॉन्ट्रास्ट इंजेक्ट किया जाता है ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट स्पेस में, ठीक है, और फिर एमआरआई परफॉर्म की जाती है, ठीक है, और हम बेरियम इंसर्ट करते हैं, क्या कहते हैं, कंट्रास्ट मटेरियल में बेरियम यूज करते हैं हम, ये वही उसी की बात कर रहे हैं ना आप। बेरियम जो एक्चुअली होता है वो हम यूजुअली करते हैं उसके लिए बेटा जीआईटी के लिए बेरियम सल्फेट यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पर बेरियम सल्फेट नहीं यूज होता, ठीक है, यहाँ पर सिंपली एक केमिकल एक कंट्रास्ट होता है, ठीक है, जो कि डाला जाता है, ठीक है, बेरियम सल्फेट एक्चुअली हम लोग जीआईटी के लिए यूज करते हैं, ठीक है, नॉर्मली जो सीटी वगैरह परफॉर्म करने के लिए कंट्रास्ट यूज होता है, ये वो वाला कंट्रास्ट है, कौन सा कंट्रास्ट बेटा, जैसे बेरियम सल्फेट हम इंजेक्ट करते हैं ना वो भी एक कंट्रास्ट है, डाई है, ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर भी एक ऐसा ही कंट्रास्ट डाला जाता है, ठीक है सर, ठीक है। सो वी आर गोइंग टू परफॉर्म एमआर आर्थ्रोग्राफी, ठीक है, जिसकी जिसकी बेस के ऊपर हम इजिली डायग्नोस कर पाते हैं, और सिंपली जो एमआर आर्थ्रोग्राफी है तो उसका सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंस ये भी है कि जब भी आप एमआर आर्थ्रोग्राफी करवाते हो इसमें आपको ग्लेनॉइड लेब्रम के साथ साथ अगर आपके आर्टिकुलर कार्टिलेज के भी टीयर हुआ हुआ है या कोई पीसेस हुए हुए हैं, ठीक है, तो वो भी आपको इजिली डिटेक्टेबल होते हैं ऑन एमआर आर्थ्रोग्राफी। अब वो कहते हैं कि हाउ यू आर गोइंग टू मैनेज अ पेशेंट विद अ स्लैप लीजन, ठीक है, ऑब्वियसली वो कहते हैं कि जो तो अनस्टेबल स्लैप लीजन्स हैं, अनस्टेबल फ्रॉम स्टेज टू टू स्टेज फोर, सेकेंड स्टेज भी अनस्टेबल है, थर्ड स्टेज भी अनस्टेबल है, फोर्थ स्टेज भी अनस्टेबल है, तो अनस्टेबल स्लैप लीजन्स में, ठीक है, हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग आर्थ्रोस्कोपिकली उसको रीअटैच करेंगे, ठीक है, और जितना भी डैमेज होगा उसको रिमूव कर देंगे। For example, if articular cartilage has been broken down into the pieces, we are going to remove that debris and we are going to arthroscopically reattach that glenoid labrum with the glenoid rim as well as the tendon, theek hai? Depending on the type. Theek hai? For unstable slap lesions, we are going to perform arthroscopy, but for stable slap lesions, theek hai? अब वो कहते हैं stable slap lesion क्या है? Type 1 है, type 1 के लिए हम लोग क्या करते हैं कि कंजर्वेटिवली मैनेज करने की कोशिश करते हैं, एक बात। दूसरी बात, अगर देयर इज एन आर्टिकुलर कार्टिलेज पीसेस, ब्रोकन पीसेस आर देयर इन द जॉइंट कैविटी, तो आप जितना मर्जी कंजर्वेटिवली मैनेज कर लो, पेशेंट इज नॉट गोइंग टू शो एन इम्प्रूवमेंट इन हिज और हर सिम्टम्स,
So what we will do, we are going to perform an arthroscopy here just to remove the debris and not to remove the not to reattach the glenoid labrum with the rim. So difference ki samajh aayi hai? We are actually going to perform this arthroscopy in stable slap lesions just to remove the debris from the glenoid humeral joint. ठीक है, हम यहाँ पर reattachment के लिए arthroscopy use नहीं कर रहे. Excuse me sir, physiotherapist को कैसे पता चलेगा कि ये grade one का slap है या नहीं? कोई patient अगर आता है. With the symptoms, ठीक है, जो bicep bicep का speed test आप लोगों को पता है speed test कैसे करवाया जाता है? Physical examination में speed test simply humeral head को 90 degree पर flex करके elbow को flex करके patient को कहा जाता है कि अब आपने ऊपर उठाने या hold करने की कोशिश करनी है. तो physical therapist क्या करता है? Distally, at the distal, very distal end, he or she is going to push downward and the patient is going to hold this position. ठीक है, अगर तो वो patient hold कर पाता है तो इसका मतलब है bicep बिल्कुल ठीक है. लेकिन bicep की pain जब भी आएगी, ठीक है, एक तो वो आपको ग्रेडिंग में हेल्प करेगी, ठीक है, एक बात. दूसरी बात ये इनस्टेबिलिटी, ठीक है, दैट इज गोइंग टू ऑकर. ठीक है, जितनी पॉपिंग और ग्राइंडिंग सेंसेशन आएंगी, ठीक है, विद ओवरहेड एक्टिविटी, लेट से एक पेशेंट, एक जो इंडिविजुअल है वो 20 टाइम्स ओवरहेड एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है, ठीक है, तो उसको एक या दो दफा ये सेंसेशन आती है कि समथिंग इज ग्राइंडिंग, ग्राइंडिंग का एक सेंसेशन आती है या पॉपिंग साउंड आती है एक या दो दफा, और एक ही इंडिविजुअल 20 टाइम्स परफॉर्म कर रहा है और उसको हर मूवमेंट में वो सेंसेशन आ रही है, तो ऑब्वियसली वी आर गोइंग टू डिफरेंशिएट बिटवीन द टू कि दैट इज द मोस्ट सीवियर एंड दैट इज अ माइल्डर टाइप. ठीक है, सही है, बट द मोर द गोल्ड स्टैंडर्ड डिवीजन विल बी डन ऑन द बेसिस ऑफ एमआर आर्थ्रोग्राफी. ठीक है, so the next one is clavicular fractures. ठीक है, so clavicular fractures they are also important in sports related activities. ठीक है, as clavicle ज्यादातर ऐसे sports जिनमें fall के chances हैं. ठीक है, let's say horse riding है. ठीक है, horse riding में अगर कोई individual fall कर जाता है, ठीक है, रग्बी प्लेयर है, कॉन्टेक्ट स्पोर्ट्स है, उनमें बहुत चांसेस हैं, ठीक है, फ्रैक्चर, क्लेविकुलर फ्रैक्चर के. ठीक है, सो क्लेविकुलर फ्रैक्चर इज कॉमन अमंग स्पोर्ट्स इंडिविजुअल्स. ठीक है, दो तरीकों से हो सकता है इसका मैकेनिज्म, जैसे मैंने पहले बात की कि आइदर अ पेशेंट कैन फॉल ऑन द पॉइंट ऑफ शोल्डर. ठीक है, मतलब लेट्स से शोल्डर बिल्कुल नीचे आ जाए और पेशेंट इस तरीके से फॉल कर जाए. ठीक है, और सेकेंडली देर इज अ डायरेक्ट कॉन्टेक्ट और डायरेक्ट ट्रॉमा टू द क्लेविकल. ठीक है, अब वो कहते हैं कि क्लेविकल यूजुअली फ्रैक्चर्स फ्रॉम इट्स आउटर थर्ड. ठीक है, आउटर जो पोर्शन है इसका, नॉट द प्रॉक्सिमल पोर्शन, द पोर्शन जस्ट नियर टू योर स्टर्नम. ठीक है, दिस पोर्शन इज सेफेस्ट. ठीक है, हाउएवर द दिस लेटरल पोर्शन, ठीक है, दिस मिडल lateral portion, middle third से लेके outer portion तक, ठीक है, it is more vulnerable to get a fracture. ठीक है, obviously मतलब center में जो points हैं इनमें इतने chances नहीं है, या जो central area है it is usually covered, जो lateral portions हैं वो usually uncovered रहते हैं, जिसकी वजह से उसको सबसे ज्यादा threat होता है कि उसका fracture हो जाए. ठीक हो गया. Whenever you are going to perform a physical examination, you will see a tenderness, a swelling, ठीक है, as well as movement restriction. ठीक है, आपको movement restriction भी नजर आ सकती है, इसके अलावा आपको step deformity भी नजर आ सकती है. ठीक हो गया. अब वो कहते हैं कि हमें simply इसको diagnose करने के लिए X-rays करवाना पड़ता है. ठीक है, X-rays में हमें पता चल जाता है कि जी आपके क्लेविकल फ्रैक्चर है या नहीं है. ठीक है, सेकंड इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि क्लेविकल को हमें कोई ओपन रिडक्शन या इंटरनल फिक्सेशन से हील नहीं करना पड़ता, या हमें जरूरत नहीं पड़ती.
अगर वो डिस्प्लेस नहीं है, ठीक है, अगर क्लेविकल आपकी डिस्प्लेस नहीं है तो हमने क्या करना है कि ओपन रिडक्शन इंटरनल फिक्सेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सिंपली क्लोज रिडक्शन करके फिगर ऑफ एट बैंडेज में क्लेविकल को फिक्स कर देते हो, ठीक है, समझ आ गई। और बिलो द शोल्डर लेवल आप ग्लिनोहेमोरल जॉइंट की एक्टिविटीज अलाउ करते हो, ठीक है, क्योंकि जैसे ही आप 90 डिग्री से अबव जाना शुरू करोगे आपकी क्लेविकल रोटेट होना शुरू हो जाएगी, सो बिलो द 90 डिग्री यू आर गोइंग टू परफॉर्म द ग्लिनोहेमोरल जॉइंट मूवमेंट्स, बट अबव द शोल्डर लेवल इट इज रिस्ट्रिक्टेड, ठीक है, सो यू आर गोइंग टू इमोबिलाइज द क्लेविकल विद फिगर ऑफ एट बैंडेज, ठीक है। आप लोगों ने ना एक बुक पढ़ी होगी, फिजियोथेरेपी की एक छोटी सी बुक है, पॉकेट फिजियोथेरेपी, पॉकेट फिजियोथेरेपी नहीं नहीं मैगी, पता नहीं मैगी नहीं है, एक बड़ी मशहूर सी बुक होती थी, ये जो टाइडीज, टाइडीज फिजियोथेरेपी मस्कुलर में पढ़ी थी हमने, तो ये टाइडीज फिजियोथेरेपी में ना 11th एडिशन है, ये तो अब तो नया आया है, 11th एडिशन में ना इन्होंने बताया हुआ कि किस तरीके से बैंडेज ऑफ फेथ बनाते हैं, ठीक है, सो सिंपली विद अ क्रेप बैंडेज, ठीक है, आप लोग क्या करते हो कि लेट्स से ये क्रॉस बना देते हो एट द बैक, ठीक है, और इसको क्या करोगे जस्ट अराउंड दिस, ठीक है, मतलब इसको यहां से रैप करोगे लाइक दिस, यहां से रैप करके बिलो द एक्सिला, ठीक है, आप उसको क्या कर देते हो फिगर ऑफ एट बना देते हो, समझ आई बात की कि नहीं आई, फिगर ऑफ बेटा फिगर ऑफ एट बनानी है, लेट्स से फिगर ऑफ एट बनानी है, देखो ये जो मेरा ये जो एट का ये डिजिट ऐसे मूव कर रहा है, दिस इज लाइक दिस क्रैब बैंडेज यहां से आई, ठीक है, यहां बैक से, ठीक है, शोल्डर के ऊपर से आके एक्सिला के नीचे से चली गई, ठीक है, और पीछे जुड़ गई ऐसे, समझ आ गई बात की, ऐसे ऐसे ही हुआ ना, तो ये एट का क्या हो गया, एक हाफ एट बन गया, अब आपने नेक्स्ट एट बनाना है, तो वो जो नेक्स्ट एट होता है, ठीक है, वो आप क्या करते हो अराउंड द या तो एब्डोमिन बना देते हो, ठीक है, या फिर दूसरे शोल्डर पर आप बना देते हो, समझ आई बात की, ठीक है, सिंपली आपने हाफ एट एक शोल्डर के अराउंड बनाना है, हाफ एट दूसरे शोल्डर के अराउंड बनाना है, ठीक है, और जितना आप टाइट करोगे ये उतना रिट्रैक्शन में चला जाएगा और इमोबिलाइज हो जाएगी, ठीक है, सिंपल सा तरीका है क्रेप बैंडेज बनाने का, उसमें बहुत अच्छे तरीके से बताया हुआ है कि किस तरीके से आपने रैप करना है उसको, ठीक है, यहां तक बात की समझ आ गई बच्चों, सो व्हेन एवर यू आर गोइंग टू परफॉर्म ओपन रिडक्शन एंड इंटरनल फिक्सेशन, when you are going to perform an open reduction or internal fixation or when you are going to refer that patient to a orthopedic surgeon, ठीक है, तब हम करेंगे उस patient को refer जब हमारे पास दो indications आएंगी, एक क्या है open fracture हो, ठीक है, open fracture का आप सबको पता है if there is a skin breakdown, ठीक है, और second important चीज क्या है if there is shortening of the clavicle, if there is more than one piece of a clavicle, अगर तो compound किस्म का fracture है, ठीक है, तो obviously clavicle का size छोटा हो जाएगा, if there is a displaced clavicle, ठीक है, काफी ज्यादा displaced है, तब भी clavicle का fracture हो जाए, तब भी clavicle का size छोटा हो जाएगा, क्योंकि आप simply देखो कि let's say ये clavicle है, let's say अगर ये breakdown हो गई है, ठीक है, तो ये अगर इतनी ऊंची है तो इसने यहीं पर यूनियन बना लेना है, ठीक है, जब तक कि आप इसको इमोबिलाइज नहीं करोगे कंप्लीटली, ठीक है, तब ये अलाइनमेंट में आके तो यूनियन बनाएगी, हीलिंग होगी इसकी, लेकिन अगर तो ये किसी भी मेल यूनाइटेड पोजीशन में ये हील हो जाती है तो ऑब्वियसली इट विल बिकम स्मॉलर इन साइज, और जब भी स्मॉलर साइज में आएगी तो आपकी ग्लिनोहेमोरल जॉइंट की अबव द शोल्डर लेवल मूवमेंट्स क्या हो जाएंगी, रिस्ट्रिक्ट होना शुरू हो जाएंगी, ठीक है, समझ आ गई बात की कि नहीं आई, सर आ गई यार, सो रहे हो, नहीं सर सुन रहे हैं, सुन रहे हैं, अच्छा जी,
सो हमारे पास इंडिकेशन क्या है, एक है ओपन फ्रैक्चर और दूसरा क्या है कि आपने उसको जब भी कंपाउंड फ्रैक्चर हो आपने उसको ओपन रिडक्शन इंटरनल फिक्सेशन की तरफ भेजना है, ऑर्थोपेडिक सर्जन को रेफर करना है। जब भी उसका साइज छोटा हो जाए, वो कहते हैं ऑलमोस्ट 1 सेंटीमीटर जो साइज है अगर वो छोटा हो जाए तो आपने उसको भेज देना है, ठीक है। 1 सेंटीमीटर भी साइज अगर छोटा हो रहा है क्लेविकल का तो आपने उसको भेज देना है, रेफर कर देना है। समझ आ गई बात की? सर ये क्लेविकल का अगर फ्रैक्चर हो और तो सर इसे जॉइंट लाइन में किस तरह लाएंगे? अलाइन किस तरह करेंगे? जी सर, इसको सिंपली जब हम अपने स्कैपुला को रिट्रैक्ट कर देते हैं मैक्सिमम, ठीक है, तो आपकी क्लेविकल अलाइंड हो जाती है, ठीक है। ओके सर, क्योंकि क्लेविकल एक्चुअली कहां पर बना रही है अपना जॉइंट, इधर स्टर्नम के साथ ऐसे ही है ना स्टर्नो क्लेविकुलर, और दूसरा उसका जॉइंट क्या बन रहा है एक्टोमियो क्लेविकुलर, ठीक है। तो स्टर्नो क्लेविकुलर को तो नहीं आप डिप्रेस कर सकते हो ना, आप सिंपली इसको रिट्रैक्ट कर दो, स्कैपुला को रिट्रैक्ट कर दो, एक्रोमियन प्रोसेस जैसे जैसे बाहर जाएगा वैसे वैसे आपकी क्लेविकल अलाइंड होती जाएगी। समझ आई बात? ठीक है, अगर फर्दर कोई हमें करनी होती तो ये तो क्लेविकल सुपरफिशियल बोन है, हम लोग विद द थंब और विद द हैंड और विद द पाम हम लोग थोड़ी सी कंप्रेशन और ट्रैक्शन ऐड कर लेते हैं, प्रेशर ऐड कर लेते हैं, ठीक है। So, distal clavicular fracture, ठीक है? Now, that is different from the clavicular fracture, ठीक है? In this, actually, the distal portion only, that is going to be fractured, ठीक है? And this distal portion is going to form a joint with the acromion process, ठीक है? So, that is why this is different from the previous clavicular fracture. Previously, हमने clavicular की बात की थी, हमने shaft की बात की थी, distally हम लोग किसकी बात करें, उस distal end की बात करें जो कि actually किसके साथ joint बनाएगा, acromion process के साथ joint बनाएगा, ठीक है। So सबसे पहले types, ठीक है, वो कहते हैं कि in the type 1, ठीक है, the fracture will be distal to the cracoclavicular ligaments, ठीक है, मतलब इसमें जो आपके coracoid process से clavicle के ऊपर ligaments attach हो रहे हैं इसके distally वो fracture होगा, cracoclavicular ligaments को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। जो ligament से दूर fracture होगा obviously वो ligament वो fracture क्या होगा, stable होगा, क्योंकि लिगामेंट्स आपके स्पेयर है रह गए हैं और आपका जो फ्रैक्चर साइट होगी वो अनडिस्प्लेस्ड रहेगी, ठीक है। सेकंड को हम लोग फर्दर डिवाइड करते हैं इनटू टू टाइप्स, 2A and 2B। जो सेकंड टाइप है इट विल बी फ्रैक्चर दैट इज मीडियल टू द क्रैकोक्लेविकुलर लिगामेंट, ठीक है, जो कोरकॉइड प्रोसेस से ओरिजिनेट होके क्लेविकल के ऊपर अटैच हो रहे हैं, ठीक है, दैट लिगामेंट्स उन लिगामेंट्स के मीडियली अगर फ्लेक्चर हो जाए तो दैट इज क्रैको, दैट इज टाइप 2A फ्रैक्चर, ठीक है। अब ये जो फ्रैक्चर है ये भी बहुत ज्यादा डिस्प्लेस नहीं होता, सिंपल लिटिल सी डिस्प्लेसमेंट होती है, ठीक है, और ये भी इजिली मैनेज हो सकता है। टाइप 2B का जो फ्रैक्चर है दैट इज अ फ्रैक्चर बिटवीन द क्रैकोक्लेविकुलर लिगामेंट, ठीक है। अब ये जो क्रैकोक्लेविकुलर लिगामेंट्स है इनके दरमियान में अगर फ्रैक्चर हो जाए तो दैट इज कॉल्ड इट एज टाइप 2B। टाइप 3 जो है इसमें आपके पास इंट्रा आर्टिकुलर फ्रैक्चर्स होंगे विदाउट लिगामेंट डिस्ट्रप्शन, इसमें लिगामेंट्स को कुछ नहीं होगा लेकिन दैट फ्रैक्चर विल बी इंट्रा आर्टिकुलर, दैट आर्टिकुलर प्रोसेस दैट डिस्टल एंड ऑफ द क्लेविकल विच इज गोइंग टू फॉर्म द ज्वाइंट विद द एक्रोमियन प्रोसेस दैट इज गोइंग टू बी फ्रैक्चर्ड, this is called type 3 fracture, ठीक हो गया। So वो कहते हैं कि type 1 fracture को simply हम लोग conservatively manage करते हैं, उसको immobilize करना पड़ता है, ठीक है, for 3 to 4 weeks or 4 to 6 weeks तक हम लोग उसको immobilize करके, ठीक है, sling में type 1 fracture को, ठीक है, हम लोग immobilize करते हैं और glenohumeral joint की movements को allow करते हैं, ठीक है, बट बिलो द शोल्डर लेवल, ठीक है, और जैसे जैसे उसकी हीलिंग बेहतर होती जाती है आफ्टर 4 to 6 weeks उसके बाद हम लोग आइसोमेट्रिक स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस स्टार्ट करवा देते हैं। जो टाइप 2 है, ठीक है,
इसका वो कहता है कि जी कंट्रोवर्शियल ट्रीटमेंट है. कंट्रोवर्शियल कैसे है कि व्हेनेवर दैट टाइप 2B जिसका जो फ्रैक्चर इन बिटवीन द लिगामेंट्स हुआ है, ठीक है, उसमें नॉन यूनियन के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है. अब वो कहता है कि अगर तो नॉन यूनियन के चांसेस हैं क्योंकि जो जितने भी लिगामेंट्स होते हैं, ठीक है, वो अपनी अपनी डायरेक्शन में क्या कर रहे होते हैं, एंड्स को फोर्स लगा के अपनी अपनी तरफ खींच रहे होते हैं, ठीक है, सही है. और जो बोन्स हैं वो आपस में अलाइन नहीं हो पाती जिसकी वजह से हीलिंग नहीं होती. सो वो कहते हैं जो टाइप 2 फ्रैक्चर होता है इसको हम लोग यूजुअली सर्जिकली इसको मैनेज किया जाता है, ठीक है, अगर जरूरत पड़े तो, ठीक है. और टाइप 3 फ्रैक्चर वो कहता है कि अगर तो टाइप 3 फ्रैक्चर अनडिस्प्लेस्ड है, ठीक है, तो आप उसको कंजर्वेटिवली मैनेज कर लेते हो. सिंपल टाइप 1 जैसा आप ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल यूज करोगे, इसमें इसको इमोबिलाइज करोगे स्लिंग में, ठीक है, और उसके बाद आप उसकी एक्टिव मूवमेंट कंटिन्यू रखोगे थ्रू आउट दैट इमोबिलाइजेशन ग्लिनोह्यूमरल जॉइंट की. और आफ्टर दैट इमोबिलाइजर हैज बीन रिमूव्ड you are going to start with the resisted movements, ठीक है, of the glenohumeral joint, ठीक है. लेकिन अगर displaced है तो obviously आप फिर surgical management की तरफ जाओगे, ठीक है. Now acromioclavicular joint injuries, ठीक है. This picture depicts the types of the acromioclavicular joint injuries, ठीक है. Now let's see on the type 1, ठीक है बेटा. This one is the type 1. आप सबको शो हो रही है स्क्रीन? Yes sir, हो रही है. So here this is the acromioclavicular ligament. This one is an acromion process. This one is the distal end of the clavicle. This end below the clavicle is the coracoid process. This coracoid process is going to give these two ligaments to the clavicle, coracoclavicular ligaments. ठीक है बेटा? This is coracoclavicular ligament. This is acromioclavicular ligament. This is coracoacromial ligament. ठीक है? Coracoid process acromion तक जो जा रहा है, coracoacromial ligament. So these three ligaments are present. ठीक है. Now acromioclavicular joint injury in type 1, there is simply a strain of the acromioclavicular ligament. ठीक है. Acromioclavicular ligament में simply अगर strain आ जाए तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? That is type 1. ठीक है. Type 2 में क्या हो कि acromioclavicular ligament rupture हो जाए और जो coracoclavicular ligament है इनमें क्या हो जाए? Strain आ जाए. Acromioclavicular ligament क्या हो जाए? Completely rupture हो जाए और coracoacromial ligament में क्या आ जाए? Strain आ जाए, उसको हम लोग type 2 बोलते हैं, ठीक है. Now type 3, ठीक है, वो कहता है type 3 में आपके पास type 3 और type 5, ठीक है, ये दोनों एक जैसी होती हैं क्योंकि इनमें इन दोनों में clavicle की जो translation होती है या जो क्लेविकल की डिस्प्लेसमेंट होती है वो सुपीरियर डायरेक्शन में होती है. बात की समझ आ रही है? टाइप 3 और टाइप 5 क्या है? सिमिलर है. दोनों में जो डिस्प्लेसमेंट है वो क्या है? सुपीरियर डायरेक्शन में है, ठीक है. अच्छा, दोनों में क्या हो रहा है? एक्रोमियोक्लेविकुलर लिगामेंट की भी इंजरी हो रही है और क्रेकोक्लेविकुलर लिगामेंट की भी इंजरी हो रही है. दोनों की कंप्लीट रप्चर्स हैं, एक्रोमियोक्लेविकुलर लिगामेंट के भी, क्रेकोक्लेविकुलर लिगामेंट के भी. लेकिन दोनों में डिफरेंस कहां पर आता है? डिस्प्लेसमेंट में, अमाउंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट में डिफरेंस आ रहा है. जो टाइप 3 है वो कहता है कि जो जॉइंट, अब बेटा बात को समझना अच्छे तरीके से, दिस ये जॉइंट एक बन रहा है, एक ये आर्टिकुलर सरफेस है, एक ये आर्टिकुलर सरफेस है, ठीक है. ये 100% एक दूसरे के साथ क्या है? कॉन्ग्यूरेंट है, ऐसे ही है ना बच्चों? दे आर बोथ 100% कॉन्ग्रुएंट विद ईच अदर, ठीक है, सही है. अब वो कहते हैं कि अगर डिस्प्लेसमेंट हो क्लेविकल की, ठीक है, लाइक 25 to 100%, कितनी हो?
25 से 100%, ठीक है। लेट से ये सुपीरियर ट्रांसलेशन हो रही है, ये कितनी होगी डिस्प्लेसमेंट? 50% बेटा, ये 50% हाफ ऑफ हो गई ना, हाफ डिस्प्लेसमेंट हो गई, ठीक है। सो दिस इज 50% एंड दिस वन इज 100%, ऐसे ही है ना, ये 100% डिस्प्लेसमेंट हो गई है, ठीक है। तो वो कहते हैं 25% लाइक दिस, ठीक है, ये आप यहां पर भी नजर आ रही होगी, 25% से लेके 100% तक अगर डिस्प्लेसमेंट हो गई है, ये 25, ठीक है, हाफ, मैं हाफ के भी हाफ में आ गया, ठीक है। 25% से लेके 100% तक अगर डिस्प्लेसमेंट हो रही है तो दैट इज टाइप 3, ठीक है बेटा। अजान हो रही है, थोड़ी देर के लिए इंतजार कीजिएगा और इसको समझिए, अगर नहीं किसी को समझ आती तो मैं बताता हूं दोबारा। So let's start with the next type, that is type 5, ठीक है। अब इसमें superior displacement ही होगी, लेकिन that displacement is actually 5 to 6 times of the articular space, ठीक है। That is actually 5 to 6 times of the articular space, ठीक है। That is called type 5 from your clavicular joint injury, ठीक है। हाँ जी बच्चों, बात की समझ आई है। 5 to 6 टाइम्स का मतलब क्या है कि 500 से 600 डिस्प्लेसमेंट हो जाए, 500% से 600% डिस्प्लेसमेंट हो जाए, ठीक है। तो डेट विल बी नॉन एज टाइप 5, अगर 25% से 100% होगी तो डेट विल बी नॉन एज टाइप 3। और इन टाइप 4 देर इज अ कंप्लीट रप्चर ऑफ एक्रोमियोक्लेविकुलर ligament, cracoclavicular ligament, but the displacement is in the posterior direction. And in type 6, okay, there will be complete rupture of the acromioclavicular ligaments, there will be complete rupture of the cracoclavicular ligaments, and the displacement of the clavicle is in inferior direction. Okay, these are the 6 types of acromioclavicular joint injuries. Whenever an acromioclavicular joint is injured, you will see a step deformity. In type 1, step deformity is not evident, but however in other types step deformity is going to be present. ठीक है, जो dominant shoulder होते हैं ना बच्चों, dominant side का shoulder होता है, उसमें वैसे भी slightly step present होता है, slight step is present there. Slight step is evident in every individual almost,
ठीक है, जिनके डोमिनेंट शोल्डर्स होते हैं, ठीक है, बट इन इकोनॉमिक ग्रुप देयर इज देयर विल बी अ प्योर स्टेप डिफॉर्मिटी दैट इज गोइंग टू बी प्रेजेंट, ठीक है, विद एक्रोमियोपलैंडुलर जॉइंट इंजरी। यहां तक बात की समझ आ गई? यस सर, यस सर, आ रही है। सो दिस इज द स्टेप डिफॉर्मिटी, आप सबको नजर आ रहा है, दिस वन इज अ क्लेविकल, क्लेविकल है, दिस इज द ह्यूमरल हेड, ठीक है, एंड दैट इज डिप्रेस्ड, दिस इज एन एविडेंट स्टेप डिफॉर्मिटी, ठीक है, प्योर स्टेप डिफॉर्मिटी। This is the type of taping you are able to perform, ठीक है, आपने simply जो अगर आपको deltoid का पता है, ठीक है, तो जो deltoid के fibers हैं, the middle fibers और the posterior fibers, आपने उन दोनों को क्या कर देना है, उन दोनों के fibers के along क्या कर देना है, taping perform कर देनी है, ठीक है, सही है, ये जो बेटा मिडिल फाइबर है और पोस्टीरियर फाइबर है ना, यस सर, डेल्टॉइड के इनके अराउंड आपने क्या कर देनी है, टेपिंग। और स्टार्ट कहां से करनी है टेपिंग, शोल्डर से स्टार्ट करनी है, ऊपर से स्टार्ट नहीं करनी, यहां से स्टार्ट करनी है, ताकि ह्यूमरल हेड को क्या किया जाए, सपोर्ट प्रोवाइड की जाए, ठीक है, समझ आ गई बात की, यस सर, यस सर, ठीक है। सेकेंडली वो कहता है कि यहां पर ये जो दो चीजें इन्होंने लगाई हुई है, ये फ्रंट के ऊपर एक बड़ी सी बड़े लेंथ की टेप लगाई हुई है और ये नीचे एक लेंथ एक टेप लगाई हुई है कफ की तरह, ठीक है, दीज आर एक्चुअली द एंकर्स दैट आर गोइंग टू स्टेबलाइज दीज एंड्स, इन दोनों एंड्स को क्या किया हुआ है, एंकर किया हुआ है, ये एंकर टेप है, इसको एंकर किया हुआ है, ठीक है, समझ आ गई बात की, yes sir, yes, so how you are going to manage, theek hai, obviously type 1 ho, theek hai, type 2 or type 3 injuries, they are present with less displacement, theek hai, hum inko conservatively manage karne ki koshish karte hain, conservative management ke liye aap simply price use karte ho, you are going to able going to protect that acromioclavicular joint, you are going to produce compression, you are going to elevate, it is already elevated, you are going to apply icing there, theek hai, to minimize the inflammation that is started, theek hai, uske baad kehta hai ki when during immobilization when the patient feels safe, theek hai, to aapne isometric exercises start karwa sakte ho, theek hai, aur after the ligaments has been healed, ठीक है, एंड द डिस्प्लेसमेंट हैज गॉन, ठीक है, तो आप रिटर्न टू स्पोर्ट स्पेसिफिक एक्टिविटीज परफॉर्म करवा सकते हो, ठीक है, और जो आपकी टाइप 4, 5 एंड 6 है, ऑब्वियसली इनको आप कैसे ट्रीट करोगे, लिगामेंट का क्लियर है तो सर्जिकल ट्रीटमेंट होगा, आप इनके लिगामेंट को दोबारा से सुचर करोगे तो ये वापस अपनी जगह पर आ जाएगा एक्रोमियोक्लेविकुलर जॉइंट। नाउ द ट्रिगर पॉइंट्स, ठीक है, ये आपके पास ट्रिगर पॉइंट्स हैं, सुप्रास्पाइनेटस का, डेल्टॉइड का, इंफ्रास्पाइनेटस का, दे आर एबल टू प्रोड्यूस और दे आर एबल टू प्रोड्यूस पेन दैट कैन रेडिएट और दैट कैन फील ऑन द ग्लिनोह्यूमरल जॉइंट और अराउंड द ग्लिनोह्यूमरल जॉइंट, सो दीज ट्रिगर पॉइंट्स दे आर इंपॉर्टेंट, सुप्रास्पाइनेटस दैट इज इंफ्रास्पाइनेटस एंड दैट इज द डेल्टॉइड, द पोस्टीरियर पोर्शन ऑफ द डेल्टॉइड, ठीक है, this one, these are the ischemic pressures, ठीक है, ischemic pressure का आप सबको पता है, soft tissue mobilization की technique है, just you are going to perform an compression, ठीक है, for 60 to 120 seconds, ठीक है, कुछ books कहती हैं 120 से 180 seconds तक, कुछ कहती हैं 60 से 120 seconds तक, you are going to apply a constant pressure, ठीक है, according to the patient response to pain. ये नहीं है कि पेशेंट हल्के से प्रेशर के ऊपर भी चीखे मार रहा है और आपने कहना नहीं जी मैंने तो इस्कीमिक प्रेशर दे के ही रहना है, ठीक है, समझ आई बात की, जी सर, जी सर, सर कितना पेन होना चाहिए, जी जी, हाँ जी सर, पेन नहीं होना चाहिए, पेन नहीं होनी चाहिए, उतना प्रेशर देना जिसमें उसको पेन ना हो,
अगर उसको पेन हो रही है इस्केमिक प्रेशर नहीं देना, कोई और चीज अप्लाई कर लें, ठीक है? सही है, दीज आर द इस्केमिक प्रेशर टू द लोअर फाइबर्स ऑफ द ट्रेपीजियस। अच्छा जी, स्पेसिफिक रिहैबिलिटेशन प्रोटोकॉल्स, ठीक है? एक्यूट फेज में आपका गोल क्या होना चाहिए? ऑब्वियसली हम लोग चाहेंगे कि जो भी इंजरी हुई है वो हील करे प्रॉपरली, ठीक है? डिफॉर्मिटी के चांसेस कम से कम हो, ठीक है? कॉन्ट्रेक्चर के चांसेस कम से कम हो, एडहीजंस के चांसेस कम से कम हो, ठीक है? और इसके अलावा जो मस्कुलर डिस्ट्रॉफी डिसयूज एट्रॉफी है वो कम से कम हो। ऐसे ही है ना, हम सबसे पहले क्या चाहेंगे? जो इंजरी हुई है, जो टिश्यू इंजर्ड हुआ है वो हील हो जाए। दूसरी क्या बात है कि कॉन्ट्रेक्चर ना बने, एडहीजंस ना बने, फाइब्रोसिस ना हो, ठीक है? उसके बाद कहता है कि मूवमेंट रिस्ट्रिक्शन आए, हाइपोमोबिलिटी ना डेवलप हो, ठीक है? डिसयूज एट्रॉफी ना हो मसल्स की ड्यू टू इमोबिलाइजेशन, ठीक है? तो एक्यूट फेज में हमारे पास ये प्रोटोकॉल होना चाहिए, ठीक है? अब वो कहता है कि आप ये वाली एक्सरसाइजेस करवा सकते हो स्कैपुलर के कंट्रोल को इम्प्रूव करने के लिए, स्कैपुला के कंट्रोल को। रोइंग एक्टिविटीज करवा सकते हो, ठीक है? सिंपली ये जो रोइंग एक्टिविटीज है लाइक दिस, ये अपर रो है, ठीक है? लोअर रो नीचे की तरफ, ठीक है? चप्पू, जैसे ये चप्पू चलाना होता है ना लाइक दिस, ठीक है? उस चप्पू को नीचे अपने अलोंग द लोअर एक्सट्रीमिटी अलोंग द थाइस यू आर गोइंग टू परफॉर्म दिस लोअर रो एक्सरसाइजेस। इसके अलावा वो कहते हैं कि आपने क्लोज चेन वेट शिफ्ट with hands on the table and the shoulder flex less than 60 and abducted less than 45, ठीक है? अब वो कहते हैं कि टेबल के ऊपर आप लोगों ने क्या करने हैं, ठीक है? पुशअप अप्लाई करने हैं लाइक दिस, ठीक है? जब आप टेबल किसी भी टेबल के ऊपर पुशअप अप्लाई करते हो तो वो कहता है आपने 60 डिग्री की क्या कर रखनी है, शोल्डर की फ्लेक्शन रखनी है और 45 डिग्री से लेस की एबडक्शन रखनी है, ठीक है? ताकि मैक्सिमम जो कंट्रोल आए वो स्कैपुला का आए, ठीक है? 45 डिग्री एबडक्शन, ठीक है? 60 डिग्री शोल्डर, ठीक है? उसके ऊपर आप लोगों ने क्या करनी है, पुशअप्स करवाने, टेबल पुशअप्स परफॉर्म करवाने, ठीक है? उसके बाद वो कहते हैं कि सर्कुलर बोर्ड वेट शिफ्ट विद द सेम लिमिटेशंस, ठीक है? आप बोर्ड वेट शिफ्ट अप्लाई कर सकते हो, ठीक है? ये लो रो एक्सरसाइज है, ठीक है? विद अ थेरा बैंड, ठीक है? थेरा बैंड से उसने क्या करनी है, लो रोइंग एक्सरसाइजेस परफॉर्म करनी है। दिस इज एक्चुअली टिल्ट बोर्ड एक्टिविटीज, ठीक है? ये तो सिंपली एक टिल्ट बोर्ड है। इसी टिल्ट बोर्ड में आप वेट ऐड करते जाओ तो पेशेंट को ज्यादा जोर लगाना पड़ेगा, ठीक है? आप क्लॉकवाइज भी यूज कर सकते हो, एंटी क्लॉकवाइज भी यूज कर सकते हो इसी टिल्ट बोर्ड को, ठीक है? ये आपका टिल्ट बोर्ड आ गया, ठीक है? सॉरी, वो सिंपली बोर्ड है, ठीक है? फॉर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, दैट इज योर टिल्ट बोर्ड, यू आर गोइंग टू बैलेंस दैट टिल्ट बोर्ड, ठीक है? उसके बाद कहते हैं कि एक्यूट फेज से आप लोगों ने कब बाहर निकलना है, ठीक है? कहते हैं कि ऑब्वियसली जब आपकी टिश्यू जो है उसकी हीलिंग इतनी हो जाए कि पेशेंट को पेन ना हो, ठीक है? विद एक्टिव मूवमेंट, ठीक है? सेकेंडली वो कहते हैं कि जो आपकी मूवमेंट हो वो आपकी 60% से लेकर 75% तक ठीक हो जाए, ठीक है? लिमिटेशन उसकी मिनिमाइज हो जाए, 60-75% तक पेशेंट क्या कर रहे, एक्टिविटी परफॉर्म कर सके। जो वो पहले 100% एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा था वो एक्टिविटी या वो जो रेंज ऑफ मोशन है वो 60-75% तक रेंज ऑफ मोशन यूज कर सके, ठीक है? उसके बाद वो कहते हैं कि आपके पास जो मसल की स्ट्रेंथ है, ठीक है, वो 4+ ग्रेड में हो या 5-ग्रेड में होनी चाहिए, ठीक है? और जो स्कैपुलर एसिमेट्री है, ठीक है, फ्रॉम द अनइन्वॉल्व साइड वो क्या होनी चाहिए, लेस देन 1.5 सेंटीमीटर, ठीक है? तब आप एक्यूट फेज को लीव करके किसमें चले जाओगे, सब एक्यूट फेज में चले जाओगे मैनेजमेंट की, ठीक है? रिकवरी फेज में ऑब्वियसली आप लोगों ने रेंज ऑफ मोशन ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट की, स्कैपुला ह्यूमरल रिदम की नॉर्मल रेंज को अचीव करना है। आपने स्कैपुला के कंट्रोल को बेहतर करना है, अपर एक्सट्रीमिटी की स्ट्रेंथ को बेहतर करना है, एंड्योरेंस को बेहतर करना है, पावर को बेहतर करना है।
ठीक है, और ग्लेनोहुमेरल जॉइंट की मल्टीपल प्लेन्स में मूवमेंट को इंप्रूव करना, ठीक है। सो दैट इज द लास्ट फेज, दिस इज द फंक्शनल फेज। फंक्शनल फेज में क्या गोल्स होने चाहिए, ठीक है, आपने अपर एक्सट्रीमिटी की पावर और इंड्योरेंस को मैक्सिमाइज कर देना है, इस फेज के अंदर स्ट्रेंथ को मैक्सिमाइज कर देना है, इंड्योरेंस को मैक्सिमाइज कर देना है, ठीक है। नॉर्मल साइज जितनी इसकी होनी चाहिए इंड्योरेंस और पावर और स्ट्रेंथ, ठीक है। उसके बाद वो कहता है कि जितनी भी आपकी मल्टीपल में ग्लेनोहुमेरल जॉइंट की मूवमेंट है वो स्टेबल हो जानी चाहिए, ठीक है, उसमें कोई भी पेन किसी भी किस्म की स्ट्रेंथ डेफिसिट नहीं रहनी चाहिए मल्टीपल प्लेन्स के अंदर, ठीक है, सही है। और जो आप लास्ट है दैट इज यू आर एबल टू परफॉर्म, योर पेशेंट कैन बी एबल टू परफॉर्म स्पोर्ट स्पेसिफिक एक्टिविटीज एज वेल, ठीक है। सो दीज आर, दिस इज द सेकंड लास्ट लेक्चर ऑफ स्पोर्ट्स फिजिकल थेरेपी, होप यू हैव अंडरस्टैंड इट, ठीक है। आप लोगों YouTube के ऊपर लेक्चर्स अपलोड हो गए हैं बेटा, ठीक है, स्टार्ट वाले लेक्चर्स अभी अपलोड हुए हैं, आप लोगों ने मेरे नाम से सर्च कीजिएगा, आपको YouTube का वो चैनल मिल जाएगा जहां पर आप लोगों के लेक्चर्स अपलोडेड हैं। तो सिर्फ वो वाले लेक्चर्स जो आप लोगों के हैं SHS 512, ये आप लोगों का कोर्स कोड है, इसके साथ आप लोगों के लेक्चर्स एडेड हैं, लेक्चर 01, लेक्चर 02, लेक्चर 03 एंड सो ऑन, ठीक है ना बच्चों, ठीक है। तो वो इजीली आप आहिस्ता आहिस्ता सारे अपलोड हो जाएंगे, ठीक है, ठीक है सर। ओके बच्चों, कोई है किसी का कोई क्वेश्चन हो? सर ये मसल एनर्जी टेक्निक्स जो होती है जी सर, ये इस्कीमिक कंप्रेशन उसी में आती है? मसल एनर्जी टेक्निक्स इज समथिंग एल्स, ठीक है। मसल एनर्जी टेक्निक्स तो ये है कि आप लोगों ने एक आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन करवानी है, पेशेंट को होल्ड करवाना है उस पोजीशन में, उस लेंथेन पोजीशन में पेशेंट को होल्ड करवा के आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन प्रोड्यूस करवानी है और उसके बाद उसको फर्दर इलोंगेट करना है, दैट इज मसल एनर्जी टेक्निक्स। ये जो आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, ये जो इस्कीमिक कंप्रेशन है, ये आप किसी भी सॉफ्ट टिश्यू को अप्लाई कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि जी मसल्स को अप्लाई करनी है, आप टेंडन को भी अप्लाई कर सकते हो, आप लिगामेंट को भी अप्लाई कर सकते हो। सर ये वो ट्रिगर पॉइंट्स को रिलीज करने के लिए होता है? ट्रिगर पॉइंट्स को भी वैसे सिंपली आपने कहीं पर भी आपको लग रहा है थिकनिंग है, लिगामेंट की थिकनिंग है कहीं पर, टेंडन की थिकनिंग है, ठीक है, आप वहां पर भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है सर। अस्सलाम वालेकुम सर। जी बेटा। सर आपने क्विज के लिए बुलाना था, वो बता दें, फिर असेसमेंट्स आगे हो जाएंगी तो फिर वो पॉसिबल। रमना बेटा मैंने बताया तो था, आप उस वीक में बेटा बिजी थे शायद। यस सर। आप ऐसा करो फिर आ जाओ नेक्स्ट वीक में आ जाओ, अभी मेरे वाइवास चल रहे हैं, नेक्स्ट वीक में आ जाओ, ट्यूसडे को या मंडे को, मंडे को आ जाओ ज्यादा अच्छी बात है। ओके सर, मंडे को आ जाओ, ठीक है, थैंक यू सर। ओके बेटा। हाँ जी बच्चों। जी सर, एक स्ट्रोक का पेशेंट है, स्ट्रोक की पेशेंट है फीमेल, ठीक है, हेमरेजिक स्ट्रोक की पेशेंट है। जी जी। हाँ जी सर, 4-5 साल हो चुके हैं इस चीज को, ठीक है, अब वो बेड रिडन होने की वजह से ना उनका वेट भी बहुत ज्यादा गेन हो रहा है और जो है ना वो इतनी ज्यादा एक्टिविटी नहीं करती हैं, तो अब उनको क्या कराया जाए, उनकी मतलब खाना वो खा सकती हैं, ठीक है, काम वो वॉक कर सकती हैं मतलब सहारे के साथ, ठीक है, और उन्हें बात भी समझ आती है क्या बात हो रही है क्या नहीं हो रही, ठीक है, इतना ज्यादा बुरा हाल है। लेकिन बहुत ज्यादा जो होती है ना जिद्दी पेशेंट नहीं होती जैसे के मतलब नहीं करना नहीं करना नहीं करना वो वाली है, तो अभी उनका अच्छा। जो चल रहा है ना उनका यही चल रहा है, जो बेड मोबिलिटी होती है ना बस वो एंकल पंप्स हो गए, फ्लेक्शन एक्सटेंशन ये सारी बस वही चल रहा है, ठीक है। उनकी एज क्या है सर? एज 60 से ऊपर ही होगी, ठीक है। अच्छा सबसे कोशिश तो यही होनी चाहिए कि आप उनको ना अगर वो चल सकती हैं, ठीक है, सहारे के साथ, ठीक है, और अगर वो खाना शाना खा सकती हैं, अपनी ड्रेसिंग कर सकती हैं, तो कोशिश तो यही करनी चाहिए कि वो आप उनको चलाओ, ठीक है,
आप उनसे स्टेयर क्लाइंबिंग करवाओ, स्टेयर डिसेंडिंग पहले स्टार्ट करो विद स्टेयर क्लाइंबिंग। स्टेयर क्लाइंबिंग आसान होती है, स्टेयर डिसेंडिंग मुश्किल हो जाती है। सो स्टेयर डिसेंडिंग बाद में करवाना, पहले स्टेयर क्लाइंबिंग करवाओ, ठीक है? वो करती हैं ये, अगर मतलब चलते हुए कोई आ जाती है ना चीज, मतलब जैसे स्टेयर्स आ गई हैं, तो वो हाथ पकड़ के वो स्टेयर्स चढ़ भी लेती हैं, वो उतर भी लेती हैं। अच्छा, अब आप क्या चाहते हो कि वेट को मैनेज करना है या आपने इम्प्रूवमेंट लेकर आना है? वेट बहुत ज्यादा उनका गेन हुई जा रहा है, लेकिन क्योंकि वो बेड पे ही रहती हैं, बेड पे ही रहती हैं, तो उनकी बेटी जो है वो यही कह रही थी कि कॉन्ट्रैक्चर जो है, मुझे वो भी डॉक्टर हैं तो उन्होंने कहा कि मुझे ऐसा लगता है इनके कॉन्ट्रैक्चर बन रहे हैं, और जो फिजियोथेरेपिस्ट है ना वो जो उनके घर आता है वो सिर्फ और सिर्फ उनको जो बैड मोबिलिटी होती है थोड़ी बहुत करा के और वो खत्म करके चला जाता है। तो अब इसके लिए अब नेक्स्ट क्या किया जाए? मैंने तो उन्हें कहा था यही है, स्ट्रोक मैनेज ही हो सकता है, अब इससे ज्यादा और क्या होगा स्ट्रोक के पेशेंट का? नहीं, आप उनको स्विमिंग एक्सरसाइजेस करवा सकते हो, स्विमिंग करवा सकते हो, अगर वो चाहती है ना वेट को भी मैनेज किया जाए और इनकी एक्टिविटीज भी बेहतर हो, ज्यादा हो जाए भी मतलब, ठीक है? तो आप उनको पूल थेरेपी दे सकते हो, ठीक है? तो वो कहती मैंने नहीं करना, मैंने नहीं करना ट्रेडमिल पे, मैंने नहीं जाना, मैंने नहीं जाना, बोलने लग जाते, मतलब गुस्सा उनको आने लग जाता है। वो ऑब्वियसली बेटा, वो तो फिर देखो अल्टीमेटली वो उनका कंसर्न है, ठीक है? और सेकंडली अगर एज अ डॉक्टर आपको स्ट्रिक्ट होना पड़ता है, अगर तो वो आपके बात नहीं मानते तो उनको को ठीक है फिर मैं तो नहीं ये कर सकता, ठीक है, या मैं तो नहीं ये कर सकती, आप लोग, वो फैमिली का काम है, फैमिली उनको समझाए, आप खुद भी समझा के देख लें, ठीक है, शायद मान जाए। लेकिन अगर वो नहीं मानते, एक जिद्दी पेशेंट है नहीं मान रहा, ठीक है, आप थोड़ी सी स्ट्रिक्टनेस कर सकते हो, ठीक है, ये यू हैव टू डू दिस, ठीक है, मैं इसलिए आया हूँ और मैं इसलिए आई हूँ, आपने ये परफॉर्म करना ही करना है आपको, ये मेरा काम है, ये मेरी ड्यूटी है, मैंने ये आपसे परफॉर्म करनी है, करवानी चीजें, ठीक है? तो स्ट्रिक्टनेस लेकर आ सकते हो, लेकिन अगर लेट्स से अल्टीमेटली वो कोई चीज उठाने पर आ जाती है, ठीक है, तो फिर ऑटोमेटिकली फिर वो आप सिंपली माजरत कर सकते हो उनसे, और आप वो फैमिली का ज्यादातर फिर वो उसमें हो जाएगा कि फैमिली उनको समझाए, ठीक है? तो सर ये बेड मोबिलिटी के अलावा बस यही कि स्टेयर क्लाइंबिंग वगैरह होनी चाहिए और कोई एक्सरसाइज? बेड मोबिलिटी के अलावा उनको जितनी वॉक्स हैं, मतलब ये फ्रंट फॉरवर्ड वॉकिंग है, बैकवर्ड वॉकिंग करो उनको, साइड वॉकिंग नजर नहीं आ रहे सर आप? अच्छा, अब आया जी सर जी, ये देखो फॉरवर्ड वॉकिंग, ठीक है, तो ये फिर बैकवर्ड वॉकिंग, ठीक है, साइड राइट साइड वॉकिंग, ठीक है, इसी तरीके से लेफ्ट साइड वॉकिंग, ठीक है, फिर एक आर्म, ये स्विंग वन विद स्विंगिंग ऑफ द सिंगल आर्म, इसके साथ मूवमेंट, फिर दोनों आर्म के साथ मूवमेंट, ठीक है, मतलब ये आप मॉडिफाई करते जाओ, उनकी एक्टिविटीज इंप्रूव होती जाएंगी, ठीक है सर? ठीक है जी सर, थैंक यू सर। हाँ जी बच्चों, ठीक है बेटा, अल्लाह हाफिज। ओके सर, अल्लाह हाफिज।